और आज की इस वीडियो में मैं खेलने वाला हूँ एक गेम जिसका नाम है हैकर सिम्युलेटर। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। मुझे इसमें कुछ नहीं करना है, बस इसमें कुछ टास्क्स करके मुझे हैकर बनना है शायद। तो मुझे बस इस गेम का पर्पस यही है कि मुझे इसे बीट करना है। तो चलो अभी शुरू करते हैं। आवाज़ बहुत ख़तरनाक है पर मैं इजी कर। ओ, इसको मिलाना है। ओके, हो गया। ये मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, ऐसे होता है कि व्हाट। ओके, मुझे क्लिक करना है। ठीक है, हो गया। ओके, यस। कितना डॉलर्स? $14,000। दैट्स नॉट बैड गाइस। ठीक है, मैं फिर से एक बार करता हूँ कि एक खतरनाक म्यूजिक चल रहा है। व्हाट? यस, हो गया। यस, क्लिक क्लिक क्लिक। ओके, मज़ा आ रहा है थोड़ा। ओके, X Z H P J। ओके, डन। I don't want to continue now. I have $80,000। तो इससे मैं बंगला खरीद सकता हूँ, पर यू नो व्हाट, मैं ये नहीं करूँगा। ठीक है। हैं? सॉरी, कैमरा अगर बहुत ख़राब जैसा चल रहा है, पर किसी भी चीज़ पे क्लिक कैसे करूँगा गाइस? ओके, समझ आ गया। ये रहा। ओके, आई थिंक आई एम इन द वर्कशॉप नाउ। मैं कंप्यूटर, चेयर, चेकर्स, लिमिटेड सर्वर्स, बिल्ड, प्लांट्स, हैकर्स, प्रीमियम काउचेस, ये सब हैकर खरीद सकता हूँ। ओके, डोंट माइंड इफ आई डू। खरीद लिया। इसी पे बैठा देते हैं क्योंकि मेरे को कुछ काम नहीं करना है, तो इसको मैंने बैठा दिया है। बस हो गया। अब बैक करते हैं, एग्जिट। तो ये बंदा यहाँ पे काम करेगा और मेरे पास पैसे आएंगे। यस, गिफ्ट। व्हाई नॉट अ फ्री गिफ्ट? ये कुछ कर भी रहा है। ए भाई, ए भाया, कुछ कर रहा है। एक सेकंड, मैं क्लिक। ओके, I'll buy a computer I'll buy a efficient one for there, I think so. Yeah, right there. Not another one, but I'll buy a chair too. I'll buy a broken office chair. I'd rather buy an old chair though. Why would I buy a broken chair? मैं गिर जाऊंगा। भाई, इसको इतना टाइम लगता है सेट होने में। यस, क्लिक हो गया। $101,000 है अभी मेरे पास प्रूफ कि मैं एक और हैकर रख सकता हूँ क्या? 1 मिलियन का एक है, लेकिन मैं उसको अभी अफोर्ड नहीं कर सकता। I am broke, but I can use it. Oh, the music is so creepy. I'm doing it. Yeah, buddy.
Yes, this one. Decrypting. Blah blah blah. Disconnected. What? 100. Who said in the chat? Oh, no one. Can I do the normal? Yes, I can. एक सेकेंड, इस पर कम टाइम है. ये जल्दी कर. मैं क्या बंदा हूँ? नहीं. I'm gonna lose it. Oh my gosh. Fast. What? I have to do this at this much time? Oh my gosh. Yes. Oh, I did it. मैंने कर दिया. 8 सेकंड्स बचे थे गाइस. सोचो. अब मैं हार्ड वाला कर सकता हूँ. Wait a second. I'm back. तो अब हम लोग हार्ड वाला करना. प्रो टाइम ज़्यादा है इस बार क्योंकि कुछ हार्ड है. ओके, नाउ आई नो कि इसमें इतना टाइप क्यों है. मैं मास्टर था यार बचपन में. छी. और मैं भी नोट. यस. डिक्रिप्टिंग कितना समय लग रहा है. यस. माय गॉश आई एम पैनिकिंग. मैं पैनिक क्यों कर रहा हूँ गेम पे. शी seconds are left. Just click away. Bro, I failed. तब भी इतना ज़्यादा पैसा मिला है मुझे. ओके, सेकंड. यस, I left. I am so close to 1 million. Are you dumb? Oh, I'm so close to 1 million. I'm getting 100,000 per 900,000. I just need to do one easy one though. If I just do one easy, it will be so good. So easy doing the easy one. Disconnected and just 100,000 I'll get. Yes, I don't need to proceed more. I am just going to build hackers and amateur. Come here. Okay, I took him. Yeah, I am going to get a lot of money, bro. I'm gonna get a lot of money. So let's just chill out. मैं दौड़ूंगा जब तक मुझे $1 million मिलते वापस, जिसमें एक और एमेचर जो भी उसको कहते हैं. ओह, मेरे पास ये दो है. I can place one more. Why not? मुझे ये गेम ऐसे भी ख़त्म ही करना है. तो गाइस, मैंने यहाँ पे चेयर्स कहाँ हैं? ओ ये रहा. लॉल. कैन बाय फन. वेट अ सेकंड. एम आई ड्रीमिंग? मेरे पास $1 million पहले ही आ चुके हैं ब्रो. आई कैन बाय अ ऑफिस चेयर. 10, 18, 19. Bro, I'm getting. How many am I getting, bro? Wait a second. I think I should buy another computer that is worth 1 million. Not that. Sandy. Okay, I'll buy that. Now I just need a chair.
Why not a 1 million वाइब्रेंट जेल? क्योंकि पैसा उड़ाने में मज़ा आता है यार। थोड़ा पैसा उड़ाओ यार, थोड़ा सा एकदम। ये सिर्फ एक गेम है। हाँ, असली में इतना पैसा किसी के पास नहीं होता है। ब्रो, मैंने न्यूबी 1000 में ख़रीदा और एमेचर 1 मिलियन में, ठीक है। लर्नर के लिए 1 बिलियन चाहिए। ओके ब्रो, ठीक है। एक और एमेचर हम लोग हायर करते हैं। Yeah, everyone work for me now. Network overload. Place more servers to keep 100% cache. Place more servers? Gosh, मुझे ये तक नहीं पता था कि मैं पीसीस भी खरीद सकता हूँ। भाई अगर ऐसा था मुझे पहले बोलते, मैं हिस्ट्री खरीद लेता। सच में एक खरीदो इधर चुपचाप। अरे ब्रो व्हाट, क्या इतना लैगर कहीं के। गाइस आई थिंक मैंने आज कुछ ज़्यादा ही मनी इस पर स्पेंड कर लिया है। मेरा मुंह देख के लग ही रहा होगा कि मैं बहुत स्लीपी हूँ, क्योंकि आज मैं सोया भी नहीं हूँ। सो गाइस, if you are watching this at night, I hope you enjoy this video. Thank you. I am Atharv and I am gone.